Hello everyone, good evening everybody, good evening. So this is the class on Indian National Congress. Aaj ki class hai Indian National Congress ke upar. Right, we are going to study the formation of Indian National Congress. We are going to study the establishment and the phases of Indian nationalism. ठीक है? तो आज हम Indian National Congress के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ने वाले हैं फ्रॉम द एस्पेक्ट ऑफ प्रीलिम्स. प्रीलिम्स की पर्सपेक्टिव से वी आर गोइंग टू कंडक्ट दिस क्लास टुडे. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, एंड फ्रॉम प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव वी आर गोइंग टू स्टडी इट. ऑल राइट, सो आई होप ऑल ऑफ यू आर रेडी फॉर द क्लास. आई ऑल्सो वुड रिकमेंड यू ऑल टू टेक आउट योर नोट्स और योर यू नो रजिस्टर वेयर यू आर मेकिंग द मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री नोट, सो दैट यू कैन मेक द फ्लो चार्ट एंड note down the important extra points. Okay, so before starting the class, here's a small announcement. You can use this code Sharma20 to get 10% off on your Unacademy Plus subscription. Agar aap subscription lena ka soch rahe ho, to aap Sharma20 code use kar sakte ho 10% discount ke liye. Right, also I'm going to take the spectrum part 2 on Unacademy's articulate channel. Theek hai, अन अकेडमी के आर्टिकुलेट चैनल पर, राइट, यूट्यूब चैनल पर, अन अकेडमी आर्टिकुलेट यूट्यूब चैनल, यू कैन विजिट दैट चैनल, सब्सक्राइब टू दैट चैनल, बिकॉज आई एम टेकिंग स्पेक्ट्रम कोर्सेज ऑन दैट चैनल. स्पेक्ट्रम के ऊपर मैं कोर्स ले रही हूँ उस चैनल पे, राइट. ऑल्सो यू कैन ज्वाइन माई टेलीग्राम चैनल सिंप्लीफाइंग यूपीएससी विद ईज, एंड द स्पेक्ट्रम क्लास विल बी कंडक्टेड ऑन संडेज. संडेज को स्पेक्ट्रम की क्लास हुआ करेगी 2 आवर्स की, right, summarizing spectrum. Also you can join me on my telegram channel simplifying UPSC with ease, right. आप मुझे मेरे telegram channel पे भी join कर सकते हो simplifying UPSC with ease पर for the class PDF and class notes. All right, so let's start with Indian National Congress. अब Indian National Congress से शुरू करते हैं, right. So when we talk about the Indian National Congress, जब हम बात करते हैं Indian National Congress की, I want you all to make this flow chart, right. Flow chart is the, you can say, the characteristic of our class, कि हम अपना हमारे क्लास में फ्लो चार्ट के माध्यम से पढ़ते हैं. Why? So that your revision becomes easy. Flow chart makes your revision very easy, very simpler. आपके revision को बहुत easy बना देता है flow chart. That is why we use this flow chart way of studying. So when we talk about Indian National Congress, जब हम बात करते हैं Indian National Congress की, INC. This was the party responsible for, you know, inciting the nationalistic emotions within the Indians before we got independence, right? Indian National Congress was also the representative of Indians to the Britishers. Indians ko represent kar rahi thi INC, right? Indians mein nationalistic sentiment, emotion dala INC ne. So there are different phases of INC. Indian National Congress ke phases rahe hain, right? So when we talk about Indian National Congress, जब हम Indian National Congress की बात करते हैं, the credit goes to A.O. Hume. Credit किसको जाता है? A.O. Hume को जाता है to establish this party. इस party को establish करने का credit जाता है A.O. Hume को. A.O. Hume, who was he? He was, write it down, he was a retired English civil servant. ये एक रिटायर्ड इंग्लिश सिविल सर्वेंट थे जिन्होंने आइडिया दिया इंडियन नेशनल कांग्रेस को स्टैब्लिश करने का. ही गेव दिस आइडिया टू द इंडियन लीडर्स टू स्टैब्लिश इंडियन नेशनल कांग्रेस, राइट. एंड व्हाई दिस आइडिया वाज गिवन बाय एओ ह्यूम, राइट इट डाउन, टू चैनलाइज द नेशनलिस्ट इमोशंस. सी, ही अंडरस्टूड, ये जानते थे कि Indians, they are now filled up with nationalistic emotions. He knew that. And these nationalistic emotions, if they are not channelized, they are going to destroy the country. Agar ye nationalistic emotions ko channelize nahin kiya gaya, if these emotions do not get a particular shape of the organization, if these emotions are not properly representative in front of the Britishers, then it might lead to destruction of the nation. So that is why A.O. Hume said that we should form an organization and the organization leaders should represent the nationalistic emotions of the country in front of the Britishers.
होगा क्या अगर हम एक ऑर्गेनाइजेशन बना लेंगे आईएनसी की, तो सभी लोगों के, सभी भारतवासियों के इमोशंस को इस ऑर्गेनाइजेशन के लीडर्स बहुत ही सरलता से, बहुत स्ट्रैटेजिक मैनर में किसके सामने, ब्रिटिशर्स के सामने प्रेजेंट कर सकेंगे, राइट? सो ऑल्सो इंडियन नेशनल कांग्रेस, सम हिस्टोरियंस दे ऑल्सो से दैट इट वॉज अ सेफ्टी वॉल्व. कुछ हिस्टोरियंस ये भी बोलते हैं कि ये सेफ्टी वॉल्व था, इट वॉज अ सेफ्टी कुशन, राइट? सेफ्टी वॉल्व टू चैनलाइज द इमोशंस ऑफ इंडियंस इन फ्रंट ऑफ द ब्रिटिशर्स, राइट? क्लियर? ताकि डायरेक्टली ब्रिटिशर्स के ऊपर भी एकदम बर्डन ना पड़े, अटैक ना पड़े, राइट? और इंडिया के ऊपर भी अटैक ना पड़े, राइट? होता क्या है, हमारे खुद का एंगर कभी कभी हमें ले डूबता है. आर ओन एंगर समटाइम्स इट बिकम्स डिस्ट्रक्टिव इन नेचर फॉर आर ओन सेल्फ. सो टू अवॉइड ऑल दीज पॉसिबिलिटीज दिस ऑर्गेनाइजेशन वॉज क्रिएटेड. ओके, सो वॉट वॉज द एम ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन, बेसिकली इस ऑर्गेनाइजेशन का एम क्या था, राइट? सो द एम ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन वॉज, यू कैन राइट इट डाउन, जो एम था इस ऑर्गेनाइजेशन का वो क्या था? फर्स्ट वॉज, राइट इट डाउन, प्रमोशन. फर्स्ट वॉज प्रमोशन ऑफ, द फर्स्ट एम वॉज प्रमोशन ऑफ फ्रेंडली रिलेशंस अमंग अमंग द नेशनलिस्ट. ओके, पहला आपका इस ऑर्गेनाइजेशन का एम था कि जितने भी पॉलिटिकल नेशनलिस्टिक लीडर्स हैं वो आपस में यूनाइटेड हो. इन साउदर्न रीजन, इन द साउथ ऑफ इंडिया, देर वर डिफरेंट मूवमेंट्स विच वर गोइंग ऑन. इन द ईस्ट रीजन देर वर डिफरेंट मूवमेंट्स विच वर गोइंग ऑन. इन द वेस्ट रीजन डिफरेंट मूवमेंट्स, नॉर्थ डिफरेंट मूवमेंट्स. सो टू यूनाइट ऑल द नेशनलिस्टिक लीडर्स टूगेदर दिस ऑर्गेनाइजेशन वॉज फॉर्म्ड, सो दैट वन सिंगल डिमांड ऑफ सेल्फ रूल और स्वराज कैन बी केप्ट फॉरवर्ड इन फ्रंट ऑफ द ब्रिटिशर्स. ठीक है, तो सभी लीडर्स को यूनाइट करके एक सिंगल डिमांड, स्वराज की डिमांड हम रूलर्स के सामने, ब्रिटिश रूलर्स के सामने रख सकें, ये आपका इनका एम था, इंडियन नेशनल कांग्रेस का दिस वॉज द एम. ओके, प्रमोशन ऑफ फ्रेंडली रिलेशंस अमंग द नेशनलिस्ट लीडर्स. ओके, सो दैट ऑल द डिफरेंट प्रोटेस्ट मूवमेंट्स और ऑल द डिफरेंट लीडर्स कैन कम टूगेदर, राइट? इतनी बात समझ आ गई, ऑल राइट. Now coming towards the next important point, right? Now coming towards the next important aim. The next aim was, write it down, development and consolidation. This was the next aim, development and consolidation of the feeling of national unity, right? National unity, जो राष्ट्र एकता की फीलिंग जो थी उसको कंसोलिडेट करना इंडियन नेशनल कांग्रेस का दूसरा एम था. सो दैट ये जो पर्टिकुलर यू नो इंडियन नेशनल कांग्रेस है, ये बनाई किस लिए गई थी? सो दैट ऑल द वॉइसेस कैन कम टुगेदर ऑन अ सिंगल प्लेटफॉर्म एंड देन दे कैन बी प्रेजेंटेड टुवर्ड्स द ब्रिटिशर्स, इन फ्रंट ऑफ द ब्रिटिशर्स, राइट? तो सभी आवाजों को, नेशनलिस्टिक फीलिंग को सबको यूनाइट करके इंडियन नेशनल कांग्रेस ब्रिटिशर्स के सामने रखना चाहती थी, सो दैट ब्रिटिशर्स आर नॉट, विल नॉट फेस एनी डिस्टॉर्टेड वॉइस फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द सोसाइटी और द कम्युनिटी. दे कैन इजिली अंडरस्टैंड वॉट द नेशन वॉन्ट्स थ्रू दिस ऑर्गेनाइजेशन. ओके, थर्ड इंपॉर्टेंट एम वॉज फॉर्म्यूलेशन. तीसरा इंपॉर्टेंट एम था फॉर्म्यूलेशन ऑफ पॉप्युलर डिमांड्स and their presentation before the government. सभी valid demands को, government means British government, सभी valid demands को, right, राष्ट्र हित के लिए जो demands किए जा रहे हैं उन सभी को present करना, represent करना British government के सामने, right? To formulate the demands, formulate the strategy, formulate the orders, formulate the popular demands and present them in front of the British government. This was the third aim. And the fourth and the last aim was, fourth aim kya tha iska? It was training, and organization of public opinion. This was the most important one. Ye bahut hi important tha. Training and organization of public opinion in the country. सो दैट पीपल कैन बी, लोगों को, राइट, लोगों को ट्रेन किया जा रहा था, राइट,
लोगों को एजुकेट किया जा रहा था, राइट? पीपल वर गेटिंग एजुकेटेड नाउ थ्रू दिस कांग्रेस, पीपल वर गेटिंग एजुकेटेड अबाउट देयर सोसाइटी, व्हाट आर द फ्लॉज इन देमसेल्व्स, विदिन देमसेल्व्स, विदिन देयर सोसाइटी, विदिन देयर कम्युनिटी, हाउ टू इरेडिकेट दोज फ्लॉज एंड हाउ टू मेक आवर सेल्फ स्ट्रॉन्ग टू फाइट अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स, टू स्टैंड इन फ्रंट ऑफ द ब्रिटिशर्स, राइट? हमारे में अगर कुछ कमियां हैं तो उनको निकालना, हमारी सोसाइटी या कम्युनिटी में अगर कोई फ्लॉज है तो उनको हटाना और स्ट्रांगली ब्रिटिशर्स के सामने खड़ा होना, राइट? तो पब्लिक ओपिनियन बनाने की कला भी सिखाई जा रही थी, पीपल वर यू नो वर ट्रेंड, दे वर बींग ऑर्गेनाइज एंड ट्रेंड इन फॉर्मुलेशन ऑफ देयर पब्लिक ओपिनियन इन द कंट्री सो दैट वेरी स्ट्रांगली दे कैन फेस द ब्रिटिशर्स, ठीक है? इतनी बात समझ आ गई? दिस मच इज क्लियर, प्लीज लेट मी नो, देन वी विल मूव फॉरवर्ड। इतनी बात समझ आ गई? सो दिस वाज द एम ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस। ये तो आपका हो गया इंडियन नेशनल कांग्रेस का एम, ठीक है? सो फर्स्ट वाज प्रमोशन ऑफ फ्रेंडली रिलेशंस अमंग नेशनलिस्ट लीडर्स, सेकंड वाज डेवलपमेंट एंड कंसोलिडेशन ऑफ फीलिंग ऑफ नेशनल यूनिटी, थर्ड फॉर्मुलेशन ऑफ डिमांड्स एंड रिप्रेजेंटिंग देम, एंड ट्रेनिंग एंड ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पब्लिक ओपिनियन इन द कंट्री, मेकिंग पीपल एजुकेटेड एंड ट्रेनिंग देम हाउ टू बी स्ट्रॉन्ग एंड हाउ टू बी अपफ्रंट इन फ्रंट ऑफ द ब्रिटिशर्स, ओके? सो दिस वॉज द एम एंड द एस्टैब्लिशमेंट, ठीक है? इतनी बात समझ आ गई। ऑल राइट, नाउ लेट अस अंडरस्टैंड द फर्स्ट फेज ऑफ इंडियन नेशनलिज्म। अब समझ लेते हैं पहला फेज इंडियन नेशनलिज्म का। आई होप यू ऑल हैव नोटेड डाउन द फ्लो चार्ट, फ्लो चार्ट सभी ने बना लिया है आई होप, राइट? तो इंडियन नेशनलिज्म का पहला फेज पढ़ लेते हैं, ठीक है? फर्स्ट फेज ऑफ इंडियन नेशनलिज्म दैट इज फ्रॉम 1885 टू 1915, ठीक है? ये आपका पहला फेज है इंडियन नेशनलिज्म का, 1885 से 1915, ओके? नाउ दिस फेज, इट इज सेड दैट दिस फेज वाज डोमिनेटेड बाय, इट वाज डोमिनेटेड बाय मॉडरेट्स। ये जो फेज है इसको मॉडरेट्स डोमिनेट करते थे। मॉडरेट्स मीन्स द लीडर्स इन इंडियन नेशनल कांग्रेस विच रिलाइड मोर ऑन पिटिशंस, डिस्कशंस, डिबेट्स एटसेट्रा, ठीक है? क्लियर? तो मॉडरेट्स का फेज वो फेज था जो कि लड़ाई में विश्वास नहीं करते थे। दे नेवर बिलीव्ड इन फाइटिंग और वायलेंटली प्रोटेस्टिंग, दे बिलीव्ड इन यू नो डिस्कसिंग, साइनिंग पिटिशन, साइनिंग अग्रीमेंट्स, राइट? सेटलिंग डाउन द इश्यूज थ्रू टॉकिंग एंड डिबेट्स, डायलॉग के थ्रू जो आप टॉपिक्स को, आपके जो इश्यूज हैं उसको जो सेटल डाउन करने की कोशिश करते थे वो मॉडरेट्स थे। दे यूज टू अवॉइड द वायलेंट मेथड्स ऑफ प्रोटेस्टिंग, ओके? सो दिस फेज इज नोन एज, राइट इट डाउन, इस फेज को और क्या बोला जाता है? दिस फेज इज ऑल्सो नोन एज, इस फेज को हम और क्या बोलते हैं? अर्ली, राइट इट डाउन, अर्ली नेशनलिस्ट फेज। इसको हम अर्ली नेशनलिस्ट फेज भी बोलते हैं। सो इन द स्टार्टिंग वी यूज टू प्रोटेस्ट थ्रू डायलॉग्स, वी यूज टू कन्विंस द ब्रिटिशर्स टू एक्सेप्ट आवर डिमांड्स। स्टार्टिंग के फेज में हम बातों से उन्हें कन्विंस करने की कोशिश करते थे कि हमारी डिमांड्स को एक्सेप्ट कर लिया जाए। थ्रू टॉक्स ओनली वी यूज टू कन्विंस देम टू एक्सेप्ट आवर डिमांड्स, बट इन द लेटर फेजेस वी स्टार्टेड प्रोटेस्टिंग वायलेंटली ऑल्सो, ओके? सो नाउ इन द लेटर फेजेस वी सॉ द राइज ऑफ एक्सट्रीमिज्म ऑल्सो। Now, the first phase also deals with, it also deals with, write it down, establishment of, it also deals with establishment of INC as a party, right? INC as a platform. So, it was established in 1885. Kab established hua tha? 1885 mein by A.O. Hume. A.O. Hume was retired British civil servant, right? He was staying in Shimla, apne post-retirement ke baad. Right after post retirement he was staying in Shimla and he was invited by many Indian leaders regarding the Indian cause, right? Basically A.O. Hume was a neutral personality. A.O. Hume jo the na ye neutral the, right? He retired and he was staying in Shimla and he was a very neutral personality. He also was in awe of the Indian nationalist leaders, right? Indian nationalist leaders ki courage ko, unke you know strong mindedness ko support karte the. So basically he was invited by the Indian leaders to discuss the Indian cause, right? And he laid the foundation of Indian National Congress. He basically suggested them that you should make a party through which you can represent your demands in front of the government, right? Clear? इतनी बात समझ आ गई? सो दिस वॉज द होल सिनेरियो ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस। बेसिकली एक अच्छा सजेशन था कि कैसे हम अपनी बात
स्ट्रैटेजिकली राइट ऑफिशियली फॉर्मली गवर्नमेंट के सामने रख सकते हैं. हाउ कैन वी पुट फॉरवर्ड आर डिमांड्स आर नीड्स एंड आर माइंड्स आर थॉट्स इन फ्रंट ऑफ द गवर्नमेंट फॉर्मली. ओके बट व्हाट हैपेंड, ही लेड द फाउंडेशन ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस बट आफ्टर द सजेशन ऑफ दादाबाई नारौजी इट्स नेम वॉज चेंज्ड. राइट सबसे पहले ना इसको एओ ह्यूम ने कौन सी पार्टी की रचना की थी, एओ ह्यूम ही सजेस्टेड दैट इट शुड बी नेम्ड एज इंडियन नेशनल यूनियन. ठीक है, इन्होंने कहा था इंडियन नेशनल यूनियन नाम होना चाहिए. राइट बट दादाबाई नारोजी ही सेड इंडियन नेशनल यूनियन इट इज नॉट यू नो इट इज नॉट कनेक्टिंग विद आवर इमोशंस. तो इन्होंने क्या किया, इसका नाम चेंज कर दिया. ही सेड दैट वी आर गोइंग टू यूज इंडियन नेशनल कांग्रेस, वी आर गोइंग टू रीनेम इट एंड वी आर गोइंग टू यूज इट एज इंडियन नेशनल कांग्रेस. हम यूनियन की जगह कांग्रेस वर्ड यूज करेंगे. ठीक है, सो दादाबाई नारोजी की रिकमेंडेशन पर, दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर प्रिलिम्स, हु रिकमेंडेड द नेम इंडियन नेशनल कांग्रेस, इट वॉज दादाबाई नारोजी. एओ ह्यूम ही केप्ट द नेम एज इंडियन नेशनल यूनियन, इन्होंने इंडियन नेशनल यूनियन नाम रखा था बट दादाबाई नारोजी के कहने पर हमने कांग्रेस वर्ड एड कर लिया. एंड रिमेंबर From where you know we have taken this word Congress. हमने ये word कहाँ से लिया है Congress? We have taken it from American Constitution. This is also important for prelims. हमने ये word लिया है American Constitution से. So it they can ask you in prelims कि ये Congress word कहाँ से लिया है, right? Congress word union का ही दूसरा word है जिसको हमने American Constitution से उठाया है. ठीक है, clear? So now moving forward, आगे बढ़ते हैं. Taha and Ayush already explained this. Please फोकस इन द क्लास, ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है. राइट सो नाउ मूविंग फॉरवर्ड, आगे बढ़ते हैं. वी हैव अंडरस्टूड द फॉर्मेशन, हमने फॉर्मेशन पढ़ लिया है इसका. नाउ मूविंग फॉरवर्ड द इम्पॉर्टेंट इंडियन नेशनल कांग्रेस सेशंस दैट वी नीड टू डिस्कस. अब हमें कुछ इंपॉर्टेंट सेशंस डिस्कस करने हैं. नाउ द फर्स्ट सेशन वॉज इन 1885 ओनली. जो पहला सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस की, पहली मीटिंग हुई थी वो 1885 में हुई थी बिकॉज दैट वॉज द ईयर ऑफ एस्टैब्लिशमेंट. So the session was also conducted in 1885, okay? And it was conducted in Bombay, क्योंकि इसको established भी Bombay में किया था December के महीने में, right? In the month of December we have established it. So the first session was also conducted in 1885. Now let us understand the different sessions. अब हम समझ लेते हैं इसके अलग-अलग sessions, okay? So you can make this flowchart, ये table आप बना सकते हो, all right? चलो. Now moving forward, the Indian National Congress, first of all INC, it was founded, kab found kiya gaya? Founded at Bombay, and this is important for prelims, in the month of December in the year 1885, okay? And the early leadership that was in the hands of Dadabhai Naroji, Firoz Shah Mehta, Badruddin Tayyab ji, W.C. Banerjee, right? They were the famous leaders of INC. Now coming towards A.O. Hume, he was also part of INC just as the establishing head. इन्होंने बस establish किया था, member नहीं थे, right? Now coming towards the different sessions and the president. So first session was in Bombay in 1885, and at that time the president of INC was, they can ask you this question in prelims, president कौन थे उस time पे INC के? It was W.C. Banerjee. Write it down. This is important for prelims. W.C. Banerjee was the President in the first session of INC, that is Indian National Congress. Now coming towards the second session. अब बात आती है INC के, Indian National Congress के second session की. At that time the session was held in Calcutta. ये session हुआ था आपके Calcutta में. In the year 1886. And here the president was, यहाँ पर president कौन थे? Here the president was दादाभाई नारोजी. Okay? तो यहाँ पर जो president थे वो थे आपके दादाभाई नौरोजी. ओके नाउ कमिंग टुवर्ड्स द थर्ड सेशन. अब बात आती है आपके थर्ड सेशन की, राइट? सो व्हेन वी टॉक अबाउट द थर्ड सेशन, इट वाज कंडक्टेड इन मद्रास एंड द ईयर वाज 1887 में थर्ड सेशन हुआ, जिसके प्रेसिडेंट थे ओवर हियर. रिमेंबर द ईयर, द प्लेस एंड प्रेसिडेंट फॉर प्रीलिम्स. ये क्वेश्चन रिपीटेडली पूछा जाता है हर ऑल्टरनेटिव ईयर में. In every alternative year, this question is asked repeatedly. The year, the location of the session and the president. So the third session president was, it was Sir Sayyid Badruddin Tayyab ji. ठीक है? तो third session में आपके president थे
बदरुद्दीन तैयब जी, ओके, एंड इट इज सेड दैट ही वॉज द फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट. ये पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट भी रहे हैं आईएनसी के, इंडियन नेशनल कांग्रेस के. सो दिस क्वेश्चन कैन ऑल्सो कम, हु वॉज द फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस? इट वॉज सैयद बदरुद्दीन तैयब जी. ठीक है, तो ये नाम याद रहेगा आप लोगों को, यू विल रिमेंबर द नेम. नाउ प्लीज लेट मी नो इफ यू हैव नोटेड दिस डाउन. ये आपने नोट डाउन कर लिया है तो बताएं, फिर हम आगे बढ़ते हैं. दिस इज लाइक अ रिविजनरी चार्ट फॉर यू. ये आपके लिए एक रिविजनरी चार्ट की तरह है. अगर आप अभी बना लोगे ना तो प्रिलिम से पहले रिवाइज कर लेना. ठीक है, नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन. अब बात आती है नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन की. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन. अभी तक हमने तीन सेशन डिस्कस किए हैं, राइट? राइट नाउ वी हैव डिस्कस्ड थ्री सेशंस. नाउ कमिंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन, दैट इज द फोर्थ सेशन. अब बात आती है आपके फोर्थ सेशन की. नाउ इन द फोर्थ सेशन इट वॉज हेल्ड एट अलाहाबाद. ये जो सेशन था ये अलाहाबाद में हुआ था, एंड दिस सेशन वॉज कंडक्टेड इन 1888, एंड हियर द प्रेजिडेंट वॉज. यहाँ पर प्रेजिडेंट कौन थे? यहाँ पर प्रेजिडेंट थे फर्स्ट इंग्लिश प्रेजिडेंट, दैट वॉज जॉर्ज यूल. He was the first English president. Write it down. Right? Who was on the side of Indians? किसके side पर थे ये? Indians के side पर थे. He was supporting Indians against Britishers. Okay? Now coming towards the fifth session. अब बात आती है आपके fifth session की. Right? Fifth session was conducted in again Calcutta. ये भी Calcutta में ही हुआ था. And the year was 1896. ईयर था इसका स्ट्रेट अवे 1888 से 1896, ओके? एंड हियर द प्रेसिडेंट वाज, दिस इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पर एक बहुत ही प्रोमिनेंट लीडर थे जो प्रेसिडेंट बने थे, एंड ही वाज रहीमतुल्ला सयानी. ही वाज द प्रेसिडेंट इन द कलकत्ता सेशन ऑफ 1896, रहीमतुल्ला सयानी. ठीक है, डायरेक्ट 1888 के बाद हुआ था सेशन आपका 1896 में. ऑलराइट, then coming towards 1899 session took place in Lucknow, and here the president was, yahan par president kaun the? Here the president was Ramesh, write it down, Ramesh Chandra Dutt. theek hai, yahan par president the Ramesh Chandra Dutt. Now what special happened in this fifth session? Is session mein kya important hua tha? Right, in this session national song was sung for the first time, Vande Mataram, right? जो हमारा national song है ना, वो पहली बार गाया गया था यहाँ पर. It was sung for the first time by Rabindranath Tagore, right? Clear? So the national song was sung for the first time, that is Vande Mataram by Rabindranath Tagore. That is why this session is of 1896 is very important. राइट, ये जो सेशन है इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है. सो दे कैन आस्क यू दिस क्वेश्चन, इन विच ईयर द फर्स्ट, फॉर द फर्स्ट टाइम द नेशनल सॉन्ग वॉज संग इन 1896 आईएनसी के सेशन में पहली बार ये गाना गाया गया था. ठीक है, एंड व्हाट अबाउट 1899 सेशन? यहाँ क्या इंपॉर्टेंट हुआ था? हियर देयर वॉज अ डिमांड, राइट? यहाँ पर एक डिमांड रखी गई थी. हियर अ डिमांड वॉज केप्ट फॉरवर्ड फॉर परमानेंट, a demand was kept forward for permanent fixation of land revenue, right? Har saal sessions hote the, aisa nahi tha ki beech mein koi gap tha, nahi, there was no gap in between, every year sessions were conducted, but the most important one for UPSC where something important happened, those sessions I am discussing, right? Wahi sessions yahan discuss kiye ja rahe hain, wahi year jinke upar lagatar pichle 10 saal mein questions puche ja rahe hain. UPSC never asks questions from each and every session, only the most prominent sessions jisme kuch important hua hai, where something important happened, only those sessions you have to remember. That is the difference between hard work and smart work. Theek hai, chalo now moving forward. 1899 ka session humne pad liya. Now coming towards 1901, session of 1901 in Calcutta. ठीक है, ये सेशन हुआ आपका कैलकटा में, एंड हियर द प्रेसिडेंट वॉज, यहाँ पर प्रेसिडेंट कौन थे? हियर 1901 प्रेसिडेंट थे यहाँ पर दिनशा ई वाचा, ई वॉज द प्रेसिडेंट. नाउ व्हाट हैपेंड इन 1901 में क्या होता है? फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी नो कि 19
राइट right? जब हम 19th की बात करते हैं, अभी तो 18th सेंचुरी की बात करें, 19th की जब 1901, 1902 से लेकर 1915, देन 1920, 1920 इज अ वेरी इंपॉर्टेंट ईयर, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, राइट, 1921 वेरी इंपॉर्टेंट ईयर. सो ये जो 19 से जो ईयर शुरू हुआ है, ये ईयर बहुत ही क्रूशियल था. ये जो ईयर था ना, दिस वॉज वन ऑफ द मोस्ट क्रूशियल ईयर. वाई? बिकॉज इन दिस सेशन फॉर द फर्स्ट टाइम, यहाँ पर पहली बार गांधीजी ही अपीयर्ड, राइट, गांधीजी अपीयर्ड ऑन द कांग्रेस प्लेटफॉर्म. 1901 में पहली बार यहाँ पर गांधीजी अपीयर हुए थे कांग्रेस प्लेटफॉर्म के माध्यम से. ही गेव हिज स्पीच, राइट. क्लियर एवरीवन? इतनी बात क्लियर हो गई सबको? प्लीज लेट मी नो इफ यू हैव नोटेड दिस स्क्रीन डाउन. अगर आपने ये स्क्रीन नोट डाउन कर ली है तो मुझे बताएं, फिर हम आगे बढ़ते हैं. देन वील मूव फॉरवर्ड. एवरीबडी हैज नोटेड दिस डाउन? ऑल राइट, सबने नोट डाउन कर लिया, किसी का मिस तो नहीं हुआ? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं. नाउ कमिंग टू वर्ड्स द नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट ईयर. अब बात आती है नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट ईयर की. नाउ दिस ईयर इज 1905. 1905 का सेशन हुआ था बनारस. ठीक है, क्लियर? सो दिस सेशन हैपेंड इन बनारस. And here the most prominent leader was the president. यहाँ पर बहुत ही prominent leader थे जो president थे. And he was Gopal Krishna Gokhale ji, right? He was the prominent leader, right? Who became the president of the Banaras session of Indian National Congress. अब यहाँ पर Gopal Krishna Gokhale ना, ये एक तरीके के freedom fighter तो थे. He was a freedom fighter. But he was a spiritual leader and mentor also. ये एक spiritual leader भी थे और spiritual mentor भी थे. Right? He was very close to Gandhi ji. Gandhi ji के बहुत close थे. And we say that when spirituality meets leadership, then it works wonders. Right? जब spirituality leadership में मिल जाती है ना, तो decisions बहुत sorted होते हैं. Whatever decision a spiritual leader takes, it is very full of mindfulness, very you know, wise decisions. वो जो भी decisions लिए जाते हैं, जो भी फैसले लिए जाते हैं spiritual leader के द्वारा, वो बहुत ज़्यादा clear minded और focused होते हैं. So this session was one of the most important session. Why? What happened in this session? इस session में हुआ क्या? Formally it was announced. इस session में formal proclamation हुआ. There was formal proclamation of Swadeshi movement, right? Formal proclamation of Swadeshi movement took place in this session. All right, यहाँ पर formally हमने government के against Swadeshi movement launch कर दिया, against the British government. Very formally we launched the Swadeshi movement. So formal proclamation of Swadeshi movement against the government was launched through this movement, is through this session. इस session के through हमने formally बोल दिया, हम तो Swadeshi movement launch कर रहे हैं. Whatever we are producing, we are not going to take it or purchase it from outside. We are going to produce it in our country. हम अपने country में ही produce करने वाले हैं. ठीक है? Now coming towards the 1906 session. अब बात आती है 1906 session की. This session again took place in Calcutta. ये third session है जो Calcutta में हुआ है अभी तक जो हम पढ़ रहे हैं, right? And here the president was, यहाँ president कौन थे? The grand old man. Here the president was, थे दादा भाई नारोजी. ठीक है? Here the president was दादा भाई नारोजी. Okay? Now moving forward, 1906 Calcutta session, president was दादा भाई नारोजी, right? What happened in this session? इस session में क्या हुआ? So in this session, what was adopted? इस session में adopt क्या किया गया था? This session adopted four resolutions. इस session ने चार resolutions को adopt किया. ठीक है? First resolution was on Swaraj. पहला जो resolution था, वो था self-government का, Swaraj का. Second resolution was boycott movement. Right? We are going to boycott the products of British government. हम ब्रिटिश गवर्नमेंट के प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट कर देंगे, राइट. थर्ड रेजोल्यूशन वाज स्वदेशी, राइट. हम सब कुछ अपने भारत में ही बनाएंगे और कंज्यूम करेंगे. एंड फोर्थ वाज नेशनल एजुकेशन, राइट. ब्रिटिशर्स एज वी ऑल नो, दे नेवर फोकस्ड ऑन आवर एजुकेशन, राइट. एंड इवन व्हेन एजुकेशन वाज प्रोवाइडेड, इट वाज प्रोवाइडेड ओनली टू द अपर मिडिल क्लास पीपल, राइट. और एजुकेशन अगर प्रोवाइड की भी जाती थी तो
अपर मिडिल क्लास लोगों को प्रोवाइड की जाती थी, ठीक है। सो दीज वर दी फोर रेजोल्यूशंस व्हिच वर अडॉप्टेड इन द 1906 सेशन, ऑलराइट। सो इफ यू हैव नोटेड इट डाउन देन वी विल मूव फॉरवर्ड, ठीक है। अगर आपने ये नोट डाउन कर लिया है तो हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलो नाउ कमिंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन, अब आगे बढ़ते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन के बारे में, दैट इज 1907। ये जो सेशन है ये है आपका 1907 का सेशन, राइट। एंड इन 1907 व्हाट हैपेंड, दिस सेशन टुक प्लेस इन सूरत, ये सेशन हुआ था सूरत में, ठीक है। एंड हियर द प्रेसिडेंट वॉज, यहाँ पर प्रेसिडेंट कौन थे, प्रेसिडेंट हियर वॉज राज बिहारी घोष, ही वॉज द प्रेसिडेंट इन दिस सेशन, ठीक है। एंड वॉट हैपेंड इन दिस सेशन, देर वॉज अ स्प्लिट इन कांग्रेस, इस सेशन में ना कांग्रेस दो हिस्सों में डिवाइड हो गया था, इट वॉज डिवाइडेड इन टू टू पार्ट, फर्स्ट वॉज द मॉडरेट सेक्शन, पहला पार्ट तो आपके मॉडरेट के सेक्शन का था, सेकेंड पार्ट वॉज एक्सट्रीमिस्ट, राइट, सेकेंड आपके एक्सट्रीमिस्ट का सेक्शन बन गया था, राइट। सो मॉडरेट एंड एक्सट्रीमिस्ट, एंड दैट इज वाई दिस स्प्लिट लेड टू द एडजर्नमेंट ऑफ सेशन, ये सेशन बीच में ही स्थगित कर दिया गया, इन मिडल ऑफ द सेशन दिस यू नो मीटिंग वॉज adjourned, right? Adjournment of session took place, right? So now who were the moderates and extremists? अब ये हुआ क्या था, right? So now moderates were the people who were the older leaders of the you know organization. Indian National Congress के जो पुराने leaders थे ना organization के, वो moderates हुआ करते थे. And their strategy was, इनकी strategy क्या हुआ करती थी? We should talk with petitions. We should discuss things with the you know government, British government, we should hold normal debates, we should sign agreements, but we should not violently protest. हमें protest नहीं करना चाहिए, right? हमें बात करनी चाहिए, बैठ कर उनको समझाना चाहिए, agreement sign कर लेते हैं, pact sign कर लेते हैं, right? आराम से बात समझाओ, right? लड़ो मत, do not fight with the Britishers, very calmly, very peacefully, we should make them understand our viewpoint. But the extremists were the young leaders, ये जो थे ना ये young leaders थे. They said, for years we are trying to talk with the Britishers, for years we are trying to sign petitions, we are trying to sign agreements, we are holding debates with them, but what has happened right now, अभी हुआ क्या है, nothing has happened right now, right? And they have just suppressed us down, time and again they have suppressed us down. So now is the time for protests. अब बात आ जाती है जब हम लाठी हाथ में लेकर सड़कों पे उतर जाएं, और else these Britishers will, you know, suppress us down with their lathis, वरना ये अपनी लाठियों से हमें हमारी आवाज को दबा देंगे. So here no time is left for signing petitions, for discussion, for signing agreements or pacts. कोई time ही नहीं बचा है अब, right? अब पानी सर से ऊपर जा चुका है. So that is why there was a conflict of opinion between the moderates and extremists in the Surat session. Surat session में क्या हुआ? Again the moderates were forcing that we should sign petition. हमें petition sign करके अपने demands लिख देने चाहिए. We should keep, you know, write down our demands and everybody should sign petitions and we should submit it to the Britishers that these are the demands and majority people are, you know, demanding these points. तो हमें ये करना चाहिए, but extremist said no. There is no time left for signing, writing down our demands, then signing on the demand. The list of demands and then submitting it to the Britishers, then waiting for 4-5 years for our demands to get accepted. There is no time left now, right? We should just, you know, face them upfrontly. We should go to them, walk up to them, and we should face them and protest for our demands. अपने rights के लिए, स्वराज के लिए हमें अब लड़ना पड़ेगा. For स्वराज, we should not sit and just sign petitions. No, अब बातों का समय गुजर गया है. Right, so that is why the Surat split happened. उसी time पर moderates अपने रास्ते पे चले गए. Moderates said, we will stick to our point. Right, हम तो भाई अपने point पे लगे रहेंगे, हम तो petition sign करेंगे. Extremists said, we want Swaraj, हमें तो self rule ही चाहिए. And we will get it via now action, not by just talking. We will now indulge in actions. Right, so that is why the split took place in Congress and it was an ideological split. ये कैसा स्प्लिट था? ये आइडियाज का डिवीजन था. मॉडरेट्स की सोच बहुत, कह सकते हो आप, ठंडी थी, एक्सट्रीमिस्ट की बहुत गर्म थी. उस बेसिस पे दोनों के बीच में स्प्लिट हो गया, ठीक है. इतनी बात समझ आ गई सबको. एंड बिकॉज ऑफ द स्प्लिट सेशन वॉज एडजर्न्ड, नो कंक्लूजन वॉज रीच दैट. ओके, इफ दिस मच इज क्लियर प्लीज लेट मी नो. इतना क्लियर हो जाए तो मुझे बताओ जल्दी से. ठीक है,
ठीक है, इतना क्लियर हो गया। ऑल राइट, नाउ मूविंग फॉरवर्ड, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सेशन के बारे में, ठीक है। नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन, दैट वॉज द 1910 सेशन। 1910 सेशन टुक प्लेस इन अलाहाबाद, ये सेशन अलाहाबाद में हुआ, एंड हियर अगेन द प्रेजिडेंट वॉज, यहाँ पर प्रेजिडेंट कौन थे, राइट इट डाउन, इंग्लिश प्रेजिडेंट थे यहाँ पर, हु वॉज सर विलियम वेडरबर्न, राइट, ही वॉज द प्रेजिडेंट हु सपोर्टेड द डिमांड्स एंड द थॉट्स एंड आइडियोलॉजिकल थॉट प्रोसेस ऑफ इंडियंस, राइट। नाउ व्हाट इज इम्पोर्टेंट, व्हाट इज सो इम्पोर्टेंट अबाउट दिस सेशन, ये 1910 का सेशन जो है इसके बारे में इतना इम्पोर्टेंट क्या चीज है। हियर मोहम्मद अली जिना, जो जिना थे, राइट, ही डिसाइडेड इन दिस सेशन, इन्होंने क्या डिसीजन लिया, ही डिसाइडेड टू सेपरेट, ही डिसाइडेड द सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम, इन्होंने कहा कि फाइनली, सॉरी, ही डिक्राइड, राइट, ही डिक्राइड द सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम, राइट, विच वॉज पास्ड इन द एक्ट ऑफ 1909 में जो सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम है ना, एम ए जिन्हा वॉज ट्राइंग टू डिक्राइ दिस सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम, एंड वी ऑल नो सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम वॉज अ पॉलिसी ऑफ ब्रिटिशर्स, कौन सी पॉलिसी थी ये जल्दी से बताओ, वॉट काइंड ऑफ पॉलिसी वॉज इट सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम, येस दानिश, वेरी गुड, डिवाइड एंड रूल पॉलिसी, यही तो मास्टर स्ट्रोक खेला था ब्रिटिशर्स ने, डिवाइड एंड रूल करने का, दिस वॉज द मास्टर स्ट्रोक बाई ब्रिटिशर्स फॉर टू डिवाइड एंड रूल, राइट, बेसिकली दे वर शोइंग, अब ये क्या बोल रहे थे, दैट वी आर गोइंग गिविंग इक्वल राइट्स, वी आर गोइंग इक्वल गिविंग इक्वल रिप्रेजेंटेशन टू द मुस्लिम्स एंड द हिंदूज एंड द कम्युनिटीज, बट एक्चुअली व्हाट दे वर डूइंग, दे वर डिवाइडिंग देम, दे वर क्रिएटिंग अ रिफ्ट बिटवीन देम, दे वर क्रिएटिंग, दे वर पुटिंग इन अ थॉट दैट दीज आर हिंदूज, दीज आर मुस्लिम्स, दीज आर टू सेपरेट कम्युनिटीज, राइट, बेसिकली क्या कर रहे थे ये, इनडायरेक्टली एक थॉट हमारे दिमाग में डाल रहे थे कि हम हिंदूज हैं या हम मुस्लिम्स हैं, ये कम्युनिटी हमसे अलग है, इनकी सोच हमसे अलग है, राइट, सो दे वर ट्राइंग टू डिवाइड बोथ द कम्युनिटीज, दोनों ही कम्युनिटीज को डिवाइड करने की कोशिश हो रही थी, राइट, क्लियर, ऑल राइट, सो दिस वॉज द 1910 सेशन। अब बात आती है 1911 सेशन की, विच टुक प्लेस इन कैलकटा, ठीक है, ये जो सेशन था ये कैलकटा में हुआ, एंड हियर द प्रेसिडेंट वॉज, यहाँ पर प्रेसिडेंट कौन थे, इट वॉज बी एन धर, ठीक है, ही वॉज द प्रेसिडेंट, बी एन धर प्रेसिडेंट थे, एंड हियर वाई दिस इज इंपॉर्टेंट, बिकॉज इट हैज बीन आस्क्ड इन प्रीलिम्स टाइम एंड अगेन, बहुत बार प्रीलिम्स में आया है ये, वाई, बिकॉज हियर इन 1911 फर्स्ट टाइम यहाँ पर क्या हुआ था, फर्स्ट टाइम इन दिस सेशन रिसाइटल ऑफ जनगण मन, जनगण मन का रिसाइटेशन हुआ था इन कांग्रेस सेशन फॉर द फर्स्ट टाइम, पहली बार, राइट, इतनी बात समझ आ गई सबको, ठीक है, तो वंदे मातरम कौन से सेशन में गाया गया था, वंदे मातरम वॉज संग इन, लेट मी नो, वंदे मातरम पहली बार फिफ्थ सेशन जो आपका 1896 का सेशन था, इन द 1896 सेशन इट वॉज संग इन कैलकटा, ओके, वेयर द प्रेजिडेंट वॉज रहीमतुल्ला सयानी, राइट, and Jangan Man was sung in 1911 when the president was B.N. Dhar, to ye yaad rakhna prelims ke liye, theek hai, remember this for prelims. Now coming towards the next important session, 1915 ka session which was conducted in Bombay, ye session hua tha aapka Bombay mein, and here the president was, yahan par president kaun the, he was Sir S.P. Sinha, here the president was Sir S.P. Sinha, right, और इस सेशन में क्या हुआ था, हियर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कांग्रेस, कॉन्स्टिट्यूशन मींस द रूल बुक ऑफ कांग्रेस, इट वाज ऑल्टर्ड, इसमें चेंजेस लाए गए थे, इट वाज रिफॉर्म्ड, इट वाज ऑल्टर्ड टू एडमिट द डेलीगेट्स फ्रॉम द एक्सट्रीमिस्ट सेक्शन आल्सो, राइट, इसमें एक्सट्रीमिस्ट सेक्शन अलग चले गए थे, बट उनमें से कुछ सेक्शंस को यहाँ पर इंक्लूड किया गया, सो द वेरी नेचर ऑफ कांग्रेस, द वेरी रूल्स ऑफ द कांग्रेस वर चेंज्ड, ठीक है, इतनी बात सबको समझ आ गई, 1915 का सेशन सबको समझ आ गया, ऑल राइट, नाउ कमिंग टूवर्ड्स द 1916 सेशन, अब बात आती है 1916 के सेशन की, एंड दैट सेशन वॉज कंडक्टेड इन लखनऊ, वो सेशन हुआ था लखनऊ में, ठीक है, सो लेट अस अंडरस्टैंड द 1916 सेशन, अब समझते हैं 1916 के सेशन को,
द 1916 सेशन विच टुक प्लेस इन लखनऊ, जो कि लखनऊ में हुआ था. हेयर द प्रेजिडेंट वॉज, यहाँ पर प्रेजिडेंट कौन थे? ही वॉज ए सी मजूमदार. ही वॉज द प्रेजिडेंट हेयर, ए सी मजूमदार. ओके, एंड हेयर वॉट हैपेंड, यूनिटी टुक प्लेस. यहाँ पर वापस से एकता आ गई, यूनिटी बिटवीन द मॉडरेट्स एंड द एक्सट्रीमिस्ट. यहाँ पर जो मॉडरेट्स थे, एक्सट्रीमिस्ट थे, जो कि आपके सूरत सेशन में चले गए थे, राइट? सूरत स्प्लिट हो गया था. सो द मॉडरेट्स एंड द एक्सट्रीमिस्ट, दे केम बैक यूनाइटेड इन दिस सेशन. 1916 के सेशन में ये वापस से साथ आ गए, दे गॉट यूनाइटेड. ओके, एंड हियर द लखनऊ पैक्ट वॉज ऑल्सो साइंड. यहाँ पर लखनऊ का पैक्ट भी साइन कर लिया गया, राइट? इट वॉज साइंड बिटवीन, किसके बीच में साइन किया गया? कांग्रेस एंड द मुस्लिम लीग. मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में लखनऊ पैक्ट साइन किया गया टू बिल्ड अ पॉलिटिकल कंसेंसस, ताकि साथ में मिलकर टू बिल्ड, राइट इट डाउन, अ पॉलिटिकल कंसेंसस, सो दैट टुगेदर दे कैन टेक यू नो वन सिंगल डिसीजन अगेंस्ट दी ब्रिटिशर्स. ब्रिटिशर्स के सामने रखने के लिए एक सिंगल डिसीजन ले सके. दैट हैपेंड इन 1916 द लखनऊ सेशन. क्लियर एवरी वन? इतनी बात क्लियर हो गई. नाउ कमिंग टूवर्ड्स द 1917 सेशन, राइट, विच हैपेंड इन कैलकटा. हेयर द प्रेजिडेंट वॉज, यहाँ पर प्रेजिडेंट कौन थे? हेयर द फीमेल प्रेजिडेंट वॉज, यहाँ पर जो आपकी फर्स्ट वुमन प्रेजिडेंट थी कांग्रेस की, वो तैयार हुई थी. एंड हेयर शी वॉज एनी बेसेंट. एनी बेसेंट के ऊपर 2012 में क्वेश्चन आया था. क्वेश्चन केम इन 2012 इन प्रिलिम्स ऑन एनी बेसेंट. Okay, so Annie Besant was, write it down, she was the first woman president. Ye pehli woman president thi Congress ki. Theek hai? That is why this is very important. In 2012 question came on Annie Besant in prelims. Prelims mein question aaya tha. All right. So she was the woman, first woman president. That is why this session is important. Isiliye ye session bahut bahut important hai. Please let me know if you have noted this down. सबने ये नोट डाउन कर लिया है तो मुझे बताएं, फिर हम आगे बढ़ते हैं. ठीक है, यहाँ तक सब क्लियर है? ऑल राइट, चलो नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड, आगे बढ़ते हैं. कमिंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट सेशन. अब अपने नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट सेशन की बात करते हैं, जो कि बहुत ही, जिसको हम स्पेशल सेशन भी बोलते हैं. दिस सेशन इज ऑल्सो नोन एज अ स्पेशल सेशन, राइट? अब ये कौन सा सेशन था? ये हुआ था बॉम्बे में. दिस सेशन टुक प्लेस इन बॉम्बे एंड हियर द प्रेसिडेंट वॉज, यहाँ पर प्रेसिडेंट कौन थे? सैयद, राइट इट डाउन, सैयद हसन इमाम. ठीक है, ही वॉज द प्रेसिडेंट ओवर हियर. एंड व्हाई दिस सेशन इज कंसिडर्ड एज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सेशन, इसको सबसे इंपॉर्टेंट सेशन क्यों कहा जाता है? बिकॉज इट वॉज कन्वीन्ड, इट वॉज कॉल्ड, राइट इट डाउन, इट वॉज कन्वीन्ड टू डेलिबरेट or to talk on, to deliberate the contentious, the most controversial Montague-Kempsport scheme, right? जो Montague-Kempsport reforms थे, उनको discuss करने के लिए इस session को बुलाया गया था. ठीक है, इस session को तैयार किया गया था. That is why it is considered as the most special session, because for the first time any British स्कीम और ब्रिटिश पॉलिसी वॉज गेटिंग डेलिबरेटेड, वॉज गेटिंग डिस्कस्ड इन अ कांग्रेस सेशन. पहली बार फॉर्मली ऑफिशियली ब्रिटिश की रिफॉर्म सिस्टम को यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा था, राइट? पढ़ा जा रहा था, समझा जा रहा था, उसमें से पॉइंट्स निकाले जा रहे थे जो इंडियंस के अगेंस्ट है. द पॉइंट्स वर, यू नो, दे वर फाइंडिंग आउट द पॉइंट्स विच आर अगेंस्ट द इंडियंस. Okay, now coming towards the next important session, that is of 1919, which took place in Amritsar. Ye session hua kahan? Ye Amritsar mein hua. And here the president was, ya hamare president kaun the? Motilal Nehru ji. Right, he was the president over here. Theek hai? Motilal Nehru ji was the president over here. And here the Congress, what it did? Congress extended support. Congress ne apna support diya. टू कांग्रेस एक्सटेंडेड सपोर्ट टू खिलाफत मूवमेंट. ठीक है, खिलाफत मूवमेंट को सपोर्ट दिया गया. वी ऑल नो खिलाफत मूवमेंट वॉज नॉट अ पार्ट ऑफ नेशनल मूवमेंट, इंडियन फ्रीडम मूवमेंट का पार्ट नहीं था, राइट? इट वॉज अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स,
डिसरिस्पेक्ट विच वॉज गिवन टू द कैलिफ ऑफ टर्की, टर्की के जो सुल्तान थे ना, कैलिफ थे, ही वॉज द स्पिरिचुअल लीडर ऑफ ऑल द मुस्लिम्स इन द वर्ल्ड, राइट. सो द ब्रिटिशर्स दे थ्रू हिम आउट ऑफ द पावर, उन्होंने क्या किया, टर्की से उनके सुल्तान की जो बादशाहत है उसको छीन लिया. तो इसलिए सभी मुस्लिम्स ने ब्रिटिशर्स के खिलाफ मूवमेंट शुरू किया, खिलाफत मूवमेंट, राइट. सो कांग्रेस एक्सटेंडेड सपोर्ट टू द खिलाफत मूवमेंट ऑल्सो. ओके, नाउ कमिंग टूवर्ड्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन, अगेन स्पेशल सेशन नंबर टू. अब बात आती है स्पेशल सेशन नंबर टू की, जो कि हुआ था 1920 में, राइट. दिस सेशन टुक प्लेस इन 1920, स्पेशल सेशन नंबर टू विच टुक प्लेस इन कैलकटा. ये हुआ कहाँ, कैलकटा में. एंड लाला लाजपत राय वॉज द प्रेजिडेंट ओवर हियर. ये कौन थे, ये प्रेजिडेंट थे, ही वॉज द प्रेजिडेंट ऑफ दिस सेशन. ओके, एंड हियर what happened during this session, Mahatma Gandhi ji, write it down, Mahatma Gandhi ji ne is session mein kya kiya, he moved the non-cooperation resolution. Inhone yahi se announce kiya ki ab hum non-cooperation movement start karenge. He moved the non-cooperation resolution against the Britishers. Okay, itni baat sabko samajh aa gayi. All right. चलो अब आगे बढ़ते हैं. Let's move forward. Now coming towards the next important session, right? एक session 1920 में हुआ कैलकटा में. One session of 1920 took place in कैलकटा. Another session took place in नागपुर. एक और session हुआ था इसका, जो कि हुआ था आपके नागपुर में. Another session took place which happened in नागपुर. ठीक है, in 1920 only. And here the president was, यहाँ पर president कौन थे, let us understand that. Here the president was, write it down, नाम लिख लीजिए फटाफट से, right. So here the president was Vijaya Raghava Charyar, right. See Vijaya Raghava Charyar, he was the president. And what happened in this session, M.A. Jinnah, he left the party. इन्होंने क्या किया, कांग्रेस को छोड़ दिया. He left INC. So that is why it is considered as the special session. इसमें जिन्ना की आइडियोलॉजी नेशनलिस्ट लीडर्स के साथ नहीं मैच हुई. In this session, ideology of Jinnah did not match with the nationalist leaders, so he left the INC. ठीक है, here the working committee of Congress was reconstituted on linguistic basis and Jinnah did not approve this. यहाँ पर जो working committee थी ना Congress की, उसको language के base पे ना, because in South different language was spoken, so on the base linguistic basis the working committee was reconstituted and M.A. Jinnah, he left the party. इन्होंने party को छोड़ दिया. All right, clear? Now coming towards the next important session. अब बात आती है आपके next session की, right? Now this session talks about 1922, which happened in Gaya. ये session हुआ गया में. And here the president was, यहाँ पर जो president थे, वो थे C.R. Das, right? And here what happened? यहाँ पर हुआ क्या? Here the formation of Swaraj Party took place. Formation of Swaraj Party. राइट. अब इस सेशन में सी आर दास वॉज दी प्रेजिडेंट. सी आर दास प्रेजिडेंट तो थे, बट सी आर दास एंड दी अदर लीडर्स ब्रोक अवे फ्रॉम आईएनसी. सी आर दास अनाउंस्ड दैट आई नो लॉन्गर वॉन्ट टू गेट एसोसिएटेड विद कांग्रेस, आई वॉन्ट टू फॉर्म माई ओन पार्टी. मैं अपनी खुद की पार्टी बनाना चाहता हूँ, अब मैं कांग्रेस के साथ नहीं रहना चाहता, राइट. सो दैट इज वाई सी आर दास अनाउंस्ड इन दिस सेशन दैट आई एम गोइंग टू लीव द पार्टी एंड आई एम गोइंग टू फॉर्म माई ओन पार्टी विच विल बी स्वराज पार्टी. He announced in this 1922 session. Okay, इन्होंने क्या किया? इस session में announce किया that I am going to form Swaraj Party. All right, clear? इतनी बात सबको समझ आ गई? Please let me know if this much is clear. इतनी बात clear है? So these are the important sessions. Okay, so far we have studied that Indian National Congress in A.O. Hume in 1885. He organized the first session of INC at Gokuldas Tejpal Sanskrit College in Bombay.
एंड ऑल्सो द इंडियन नेशनल कांग्रेस शोज अस दैट दे रिस्पेक्टेड मेन एंड वुमेन इक्वली. व्हाई? बिकॉज इन 1890 फॉर द फर्स्ट टाइम कादंबनी गांगुली शी वॉज द फर्स्ट वुमेन ग्रेजुएट हु गेव द ओपनिंग स्पीच. 1890 में जो फर्स्ट वुमेन ग्रेजुएट थी जिनका नाम था कादंबनी गांगुली, उन्होंने इस ओपनिंग स्पीच दी थी. शी वॉज गिवन द ऑनर्स ऑफ गिविंग द ओपनिंग स्पीच इन द INC. एंड द फर्स्ट सेशन अटेंडेड बाय दिस INC इज 1885 सेशन, राइट? द फर्स्ट सेशन वॉज अटेंडेड बाय 72 डेलीगेट, 72 रिप्रेजेंटेटिव्स. इट वॉज प्रिसाइडेड ओवर बाय वोमेश चंद्र बैनर्जी. ओके, सम ऑफ द ग्रेट प्रेसिडेंट्स ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस आर दादाबाई नारोजी, बद्रुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता, पी आनंदाचार्यो, गोपाल कृष्णा गोखले, सुरेंद्रनाथ बैनर्जी, रोमेश चंद्रदत्त एंड आनंद मोहन बोस. नाउ सुरेंद्रनाथ बैनर्जी एंड आनंद मोहन बोस, दे आर ऑल्सो कंसिडर्ड एज द मेन आर्किटेक्ट्स ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस. इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो रूल बुक है, प्रोविजन है, राइट, जो एम्स ऑब्जेक्टिव्स हैं, वो किसने तैयार किए? सुरेंद्रनाथ बैनर्जी और आनंद मोहन बोस ने. दे आर नोन एज द आर्किटेक्ट्स ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस. रिमेंबर दिस फॉर प्रिलिम्स. इसको आप प्रिलिम्स के लिए याद रखिएगा, ठीक है? क्लियर? नाउ द क्वेश्चन कम्स, वॉज इन एक्चुअलिटी वॉज इट अ सेफ्टी वॉल्व? क्या ये सेफ्टी वॉल्व था? राइट, तो चलो, नाउ वॉज इट अ सेफ्टी वॉल्व? क्या ये सेफ्टी वॉल्व था? So some historians, they say that yes, it was a safety valve for the Indian nationalist leaders, right? First of all, ये जो safety valve की theory है, ये A.O. Hume ने ही तैयार की थी. He only prepared this theory that Indian National Congress will be a safety valve, and it was, you know, accepted by Lala Lajpat Rai also. Because see, when in India में there were protests going on in every part of the country, right? And there was, because of these protests, there was no unity. Some states were demanding, were having some their own demands. Some other states were having their own demands. There was no unity in demands. Demands में भी unity नहीं थी, protest में भी unity नहीं थी. किसी को tax rate कम कराने हैं, किसी को land revenue में कुछ change कराना है, किसी को education system change कराना है. On different topics people were fighting differently. That is why Britishers were able to suppress them. इसलिए Britishers के easy हो जाता था उन्हें दबाना. But if just assume there is a single party, single platform through which all these demands are being channelized towards the Britishers. Agar Britishers ke towards sari demands collect karke channelize ki jaye, then it will be tough for the Britishers to ignore the Indians. Right? That is why the safety valve was created with the name Indian National Congress. Theek hai? Itni baat sabko samajh aa gayi? Theek hai? This much is clear. Please let me know if this much is clear or not. So far we have studied, अभी तक हमने क्या पढ़ लिया है? अभी तक हमने aims and objectives भी पढ़ लिए, sessions भी पढ़ लिए, important sessions, the age of moderates भी हमने पढ़ लिया, right? What was the approach of moderates? That also we have studied, right? So these are the points that we have studied in the Indian National Congress class. ये points हैं जो हमने Indian National Congress की class में moderate phase और formation का पढ़ा है, right? We have studied the foundation, important sessions also, and we have studied the moderate phase as well. Okay, so if you enjoyed the class, you can, you know, also subscribe to Unacademy's Articulate YouTube channel, where I'm going to take spectrum summary classes every Sunday. Har Sunday 2 ghante ka marathon class hoga. 5 classes mein hum spectrum ko khatam karenge, 6 to 8 p.m. You can subscribe to the channel, and also you can subscribe to my Telegram channel, Simplifying UPSC with Ease, to assess the class PDF and the notifications about my future classes. Future में जो भी classes आएंगी special या YouTube पे होंगी, वो सब यहाँ आपको Telegram channel पे बता दी जाएंगी, और PDF तो आपको मिल ही जाएगा, ठीक है? And also you can subscribe to Unacademy Plus, get 10% discount by using this code Sharma20. I hope you understood the class, you made the notes, and the class was interesting. Class boring to nahi thi, sabko samajh aayi, achhi lagi. So on this session we are wrapping up the class. Thank you everyone for participating in the class. Thank you for giving your time to this class. Thank you so much.